الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنام مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد شكر کے بارے میں ہماری بات چل رہی ہے اور اس سلسلے میں آج آخری بات عرض کرنا ہے باقی انشاءاللہ پھر کبھی اگر موقع ملا امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے اور امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ایک طریقہ بتایا گیا ہے کہ اللہ کا شکر ہم کیسے ادا کریں. شکر کے بارے میں جو کچھ بیان کیا گیا مختصراً آپ حضرات کے سامنے اس کی فضیلت کے بارے میں, تو یہ بھی ہے کہ ہم اللہ کا شکریہ ادا کریں تو کیسے کریں, ہمیں کیا کرنا چاہیے. بہت سے لوگ سمجھیں گے کہ شاید نمازیں پڑھتے رہیں, روزے رکھتے رہیں, یہ ساری چیزیں وہ واجبات اپنی جگہ پر ہیں, لیکن ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ کا شکریہ ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے. یہ بھی ہے انسان لفظ کے ذریعے سے کہ الحمدللہ کھانا کھانے کے بعد کہا جاتا ہے, یا جب بھی کوئی کام, صرف کھانا کھانے کے لیے نہیں, جب بھی کوئی کام جو بھی آپ کر رہے ہیں وہ فنش ہو گیا, ختم ہو گیا, تو اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین کہنا ہی چاہیے کوئی بھی کام کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے شکریہ ادا کرنے کا, لیکن کچھ کام ایسے ہیں, ایکشنز ایسے ہیں کہ جن کے ذریعے سے شکریہ ادا ہوتا ہے اللہ. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے, آپ نے بیان فرمایا کہ ایک طریقہ اللہ کا شکریہ ادا کرنے کا یہ ہے کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے اس پہ راضی رہیے, جو بھی تمہارے پاس چیز ہے اس پہ خوش رہو, جسے کہا جاتا ہے قناعت. عربی زبان میں قناعت لفظ ہے, قناعت کا مطلب یعنی جو ہمارے پاس ہے اسی میں خوش رہیں. مثال کے طور پر آج ہمارے پاس ایک سبزی اور دو چپاتی ہیں تو اس پہ خوش رہیں. اب یہ نہیں کہ دسترخوان میں بیٹھ کے ہم یہ کہیں کہ چکن کیوں نہیں ہے, مٹن کیوں نہیں ہے, بیف کیوں نہیں ہے, فش کیوں نہیں ہے, یہ کیوں نہیں ہے, وہ کیوں نہیں ہے. نہیں, جو ہمارے پاس ہے اس پہ خوش رہو اور اس پہ راضی رہو. اسپیشلی بچے ہمارے جو چھوٹی عمر کے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں, ماں باپ کو اتنا تنگ کرتے ہیں کہ یہ کیا پکایا, یہ نہیں کھاؤں گا, وہ نہیں کھاؤں گا, نہیں, اور اس کے واقعات بہت ہیں. تو قناعت ایک بہت بہترین چیز ہے جس کو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ کا شکریہ ادا کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم قناعت پسند بنے, جو چیز ہمارے پاس ہے اسی پہ خوش رہے. بہت سے ہوتے ہیں نا, ابھی دیکھو ایک کبھی کبھی فیس بک کے اوپر ایک ویڈیو چلتی ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ پیدل چل رہا ہے, تو وہ جب سائیکل پہ چلنے والے کو دیکھتا ہے تو اسے غور سے دیکھتا ہے, اس کے پاس سائیکل ہے, میرے پاس نہیں. پھر سائیکل والا آگے دیکھتا ہے کسی گاڑی والے کو, سستی سی گاڑی یا سیکنڈ ہینڈ, وہ دیکھتا ہے میرے پاس تو سائیکل ہے, اس کے پاس مثلا بائک ہے, بائک کے بعد پھر سائیکل, وہ گاڑی, گاڑی کے بعد اور بڑی گاڑی, پھر اور مرسڈیز, پھر اور مہنگی, پھر دنیا کی ٹاپ کلاس کی جو گاڑی. اب ہر آدمی, اب جو سب سے مہنگی والی گاڑی لے رہا ہو پھر اوپر وہ دیکھتا ہے یہ کسی کا جو ہے وہ پرائیویٹ جو ہے وہ جا رہا ہے اوپر آسمان پہ, میرے پاس نہیں. تو بھائی جو تمہارے پاس ہے اسی پہ خوش رہو, آپ نگاہیں اوپر اٹھا کے مت دیکھو, زمین کی طرف دیکھو, تو پتا چلے گا کہ ہاں اگر سائیکل والا پیدل چلنے والے کو دیکھتا ہے تو خوش ہوگا کہ الحمدللہ میرے پاس کم سے کم یہ سواری ہے جانے کے لیے, میں اس سے دور تک جا سکتا ہوں اور جلدی جا سکتا ہوں. تو اسے کہا جاتا ہے قناعت. ہمارے پاس سادہ سا کھانا ہے اسے دیکھ کے ہم خوش رہیں, کسی کی جو ہے وہ بہترین مٹن بریانی دیکھ کے ہم زیادہ اپنے کو جینا جلائیں کہ یہ میرے پاس نہیں ہے. جو ہمارے پاس ہے وہ ہے, ہوتا ہے نا بہت سے, کسی کا محل دیکھ لیا, بنگلہ دیکھ, کیا کرتا ہے مثال کے طور. تو اسے قناعت نہیں کہتے ہیں. قناعت سب سے بڑی, امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے جملہ ہے نہج البلاغہ میں,
आपने बयान फरमाया है उसमें, अगर मेरे अल्फाज इसी तरीके से आते, बहुत दिनों के बाद मैं इस जुमले को पढ़ रहा हूं, अल कनाअतु मालुन ला तनफद्दु, कनाअत ऐसी दौलत है। देखो इमाम ने इसे क्या है, इसे दौलत बयान किया है, इसे प्रॉपर्टी बयान किया है। इमाम ने, इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल कनाअतु मालुन ला तनफद्दु, इतनी बड़ी दौलत है कनाअत जो कभी खत्म नहीं होगी। दौलत खत्म हो सकती है कितने भी है, 2 मिलियन हो, 4 मिलियन हो, आज उसमें से एक भी निकाल लिया तो एक तो कम होगा कि नहीं होगा। एक यूनिट अगर हम निकाल लेते हैं किसी भी करेंसी का तो उतना तो कम होता है, नहीं होता है। लेकिन इमाम फरमाते हैं कनात एक ऐसी चीज है कि जो ऐसी दौलत है जो कभी कम नहीं होगी। इसलिए आप, मैं मौजू से मुताल्लिक अर्ज करूं, हदीस जो इमाम अली अलैहिस्सलाम की है, आपने बयान फरमाया कि अशकरुन नास, दुनिया में सबसे बड़ा शुक्र करने वाला, सबसे ज्यादा शुक्र करने वाला इंसान कौन है, अल्लाह तबारक व तआला का। अकनाउहुम, जो दुनिया में सबसे ज्यादा कनात पसंद होगा वो सबसे बड़ा शाकिर है, वो सबसे बड़ा अल्लाह का शुक्रिया अदा करने वाला है। वह अकफर हो, और अल्लाह की नेमतों का कुफ्र करने वाला कौन है, वह अकफर हो लिन्नियमते, अल्लाह की नेमतों का कुफ्र अदा करने वाला और शुक्राने नेमत ना अदा करने वाला कौन है, आज शाहू, जो हमारे पास है उसको देख के खुश नहीं होता है, ऊपर ही देखता है, आगे आगे देखता है बस। मिसाल के तौर पर हमारे पास कपड़े हैं कुछ अच्छे नहीं, इसके पास ब्रांडेड सूट है, अब उसके पास और आगे ये है, इसके पास ऐसे है। वहां अभी औरतों में कहीं होता है ना किसी फंक्शन में, अब वो निगाह होती है उसने कौन सा निकलेस पहना हुआ है, उसने कौन सा सूट पहना हुआ है, उसने कौन सी साड़ी पहनी हुई है, इसमें क्या है। भाई जो तुम पहने हुए हो, जो तुम्हारे पास है उस पर खुश रहो, अदरवाइज अगर आदमी आदमी अपने पास होने वाली चीज में खुश नहीं रहेगा, नहीं रहेगा तो कभी खुश नहीं रह सकता। और ये ऐसा इंसान इमाम अली की लैंग्वेज में इसे कहा जाता है ये कुफराने नेमत कर रहा है, और कुफराने नेमत की वजह से नेमतें छीन जाती हैं, मुसीबतें भी आती हैं। इसीलिए एक जगह पर इमाम अली अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं मन उतया शुक्र लम युहरमिल लम युहरमि ज़ियादा, अल्लाह ने जिसे शुक्र अदा करने की तौफीक दे दी उसके माल, उसकी दौलत और उसकी प्रॉपर्टी और उसकी किसी भी चीज में कमी नहीं है, हमेशा बढ़ती रहेगी। अगर हमारे पास शुक्र की नेमत है तो हमारे पास नेमतें कम नहीं होंगी, शुक्र की नेमत जब तक है तब तक नेमतें और आगे बढ़ती चली जाएंगी। इसीलिए आप देखो इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम एक जगह पर इरशाद फरमाते हैं, आपने बयान फरमाया देखिए जब हम ये देखें, दो जुमले से, जब हम ये देखें कि नेमतें हमारे पास कम आ रही हैं, अल्लाह की नेमतें हमारे लिए कम है, मिसाल जो भी हम नेमत समझते हैं, चाहे वो बिजनेस हो, व्यापार हो, मुनाफा हो, या और भी कोई चीज हो, हेल्थ हो, कोई भी चीज, सुकून है, जितनी भी, अल्लाह की नेमत अगर हमारे लिए कम हो रही है तो समझ लीजिए हमारे शुक्र में कमी आ गई। जब अल्लाह की नेमतें कम होती है, कब कम होती है, तभी कम होती है जब अल्लाह की इंसान की तरफ से शुक्र कम होता है, वो शुक्र अदा नहीं करता। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं सलावत पढ़े पर मोहम्मद व आल मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। इमाम बयान फरमाते हैं ला यनक़तुल मज़ीदु मिन अल्लाह हत्ता यनक़तअ अश्शुक्रु मिन अल इबाद, अल्लाह की तरफ से तब तक नेमतों में इजाफा कम नहीं होता जब तक बंदों की तरफ से शुक्रिया का अदा करना कम नहीं होता। यानी बंदा शुक्रिया अदा करना कम कर देता है तो नेमतों में भी कमी आ जाती है। इसलिए ये एक बेहतरीन हमारे लिए हिदायत है कि जब हम ये देखें, जब हम ये फील करें कि नेमतें कम हो रही हैं हमारे ऊपर, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हमारी तरफ से शुक्रिया कम जा रहा है अल्लाह की तरफ। तो अब उसका इलाज क्या है, नेमतों को बढ़ाने का इलाज यह है कि शुक्रिया अदा करने में, अल्लाह का शुक्र अदा करने में इजाफा करो, इतना कम नहीं। अब उसका एक तरीका क्या है, आप देखो इमाम ने बयान फरमाया कि एक तरीका शुक्रिया अदा करने का, ये एक तो बताया कनात, और एक दूसरा तरीका है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं एक जगह पर कि अशकुरुकुम अशकुरुकुम अशकुरुकुमुल्लाह, अल्लाह का तुम में सबसे ज्यादा शुक्रिया अदा करने वाला कौन है, अशकुरुकुम लिन्नास, जो लोगों का शुक्रिया अदा करता है। एक ये भी है गाइडलाइन हमारे लिए, एक पैमाना, एक पहचानने का तरीका ये भी है कि अगर बंदा बंदे का शुक्रिया अदा नहीं कर रहा है तो इसका मतलब अल्लाह का शुक्रिया भी अदा नहीं कर रहा है। तो आप ये देखो अगर कोई एहसान, कोई मिन्नत, कोई काम हमारे लिए बंदा करता है तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि उसका शुक्रिया अदा ना करो,
अल्लाह और इमाम बयान फरमाते हैं इस हदीस के जरिए से, चौथे इमाम ने बयान फरमाया कि तुम अगर ये पहचान ना हो अपनी समाज और अपनी सोसाइटी में कि अल्लाह का शुक्रिया अदा करने वाला कौन है, तो देखो बंदों का शुक्रिया अदा कौन करता है। इसीलिए एक जगह पर और अल्फाज इस तरीके के हैं कि मल्लम यशकुरिल नास लम यशकुरिल खालिक, इस तरीके की इबारत है, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है लेकिन मफहूम उसका यह है कि जो इंसान बंदों का शुक्रिया अदा नहीं कर सकता वो अल्लाह का भी शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। तो हमें यह भी पहचानना है कि अगर इंसान इंसान के साथ नेकी करता है, भलाई करता है, तो हमें पलटकर कम से कम उसका शुक्रिया अदा जरूर करना चाहिए, वरना हम फिर अल्लाह का शुक्रिया भी अदा नहीं कर सकते। एक और आखिरी हदीस इमाम अली ने जो बयान फरमाया कि शुक्रिया अदा करने का तरीका क्या है अल्लाह का, एक सलावत पढ़े पर मोहम्मद व आल मोहम्मद। शुक्रो कुल्ले नेमत, हर नेमत का शुक्रिया अदा अगर हम करना चाहते हैं अल्लाह का, तो इमाम बयान फरमाते हैं इमाम अली, शुक्रो कुल्ले नेमत अलवरा अम्मा हर्रम अल्लाह, जिस चीज को अल्लाह ने हराम करार दिया है उससे बचने का नाम है अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करना। तो अब अगर कोई इंसान हराम कामों में मुब्तला है तो समझ लीजिए ये कि अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा नहीं कर रहा है। अल्लाह की मना की हुई चीजों से, अल्लाह की हराम की हुई चीजों से, अल्लाह ने जिन चीजों से रोका है उनसे रुकने का नाम है शुक्रिया। अब इंसान सोचता है कि मैं तो कर रहा हूं शुक्र अल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र, थैंक गॉड करता चला जा रहा है, मगर काम क्या कर रहा है, नजिस खाना खा रहा है, हराम खाना खा रहा है, किसी का माल लेके देने का इरादा नहीं है, किसी का जो है वो, और दूसरी मिसालें मैं दे सकता हूं, इंसान जो अपने ऊपर भी ले लेता है, यहाँ कभी कभी माहौल ऐसा हो जाता है कि लो साहब देखा मौलाना ने क्या पढ़ा है, तुम्हारे ऊपर ही पढ़ा, नहीं किसी के ऊपर नहीं, ये जनरली बात होती है। जो भी इंसान कोई हराम काम कर रहा है और वो थैंक गॉड कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, वो मुनाफिक है। जैसा मैंने कल हदीस अर्ज की थी कि मुनाफिक की जबान पे होता है और मोमिन के एक्शन में होता है, मोमिन के अमल में होता है। तो हराम काम से बचने का नाम भी यही है, एक तरीका अल्लाह का शुक्रिया अदा करने का यह है कि हम हराम कामों से बचें और वाजिबात को अल्लाह की खुशनुदी और जिससे अल्लाह खुश होता है उन कामों को अंजाम दे। ये इमाम अली ने बयान फरमाया है, जिनके नाम पर कम से कम दूसरे लोग भी कहते हैं हम मर मिटते हैं, लेकिन कम से कम शिया इसना अशरी ये मानते हैं और बोलते हैं कि मौला हमारे और आका हमारे और सैयद और सरदार मालिक और मुख्तार, उनके ऊपर जान भी कुर्बान। और अब इमाम ने बयान फरमाया है शुक्रिया अदा करना चाहते हो अल्लाह का तो ऐसे करो कि जो चीजें अल्लाह ने मना की है उनसे रुक जाओ, उनसे दूर रहो। इलाही बिहक्किज़ ज़हरा वाबीहा वबालिहा वबनीहा, परवरदिगार बिहक्क मुहम्मद वाल मुहम्मद, या अल्लाह हमें हमेशा नेक अमल अंजाम देने की तौफीक अता फरमा, गुनाहों से और बुराइयों से बचने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार बिहक्क मुहम्मद वाल मुहम्मद, हम सब के ऊपर अपनी रहमत और बरकत नाजिल फरमा। परवरदिगार हम सबको अपनी नेमत से महरूम न फरमा। या अल्लाह रमजान मुबारक की बरकतों को, रहमतों को, नेमतों को हम सब के ऊपर नाजिल फरमा। या अल्लाह बिहक्क मुहम्मद वाल मुहम्मद, हमारी तमाम दुआओं को, तमाम आमाल को कबूल फरमा, हमारी तमाम इबादात को कबूल फरमा। या अल्लाह बिहक्क मुहम्मद वाल मुहम्मद, परवरदिगारा तो रहीम है, तो करीम है। या अल्लाह बिहक मुहम्मद व आल मुहम्मद, मौजूदा वबा से हम सबको महफूज फरमा, मोमिन मोमिनात दुनिया में जहाँ कहीं भी आबाद है उन सबको भी महफूज फरमा, तमाम इंसानों के ऊपर परवरदिगार अपना रहम फजल करम नाजिल फरमा। इस वबा को, इस दुनिया से परवरदिगार जल्दी से इसका खात्मा फरमा। या अल्लाह मुहम्मद व आल मुहम्मद के सदक़े में परवरदिगारा हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हम सब की आकबत बखैर फरमा, हम सब को सेहत व सलामत और तुल उम्र अता फरमा। या अल्लाह हम सबको हासिदों के और दुश्मनों के शर से महफूज फरमा, शयातीन उल जिन्न वल इंस के शर से महफूज फरमा। परवरदिगारा रहबर मुअज़्ज़म आयतुल्लाह खामनेई आयतुल्लाह सिस्तानी की हिफाजत फरमा, उनको दुश्मनों के शर से महफूज फरमा, उनको सेहत व सलामती के साथ तुल उम्र अता फरमा। या अल्लाह तमाम अतबात आलियात व मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, जो भी परवरदिगार अतबात के ऊपर, अतबात आलियात के ऊपर बुरी नजर रखते हैं उनको निस्त नाबूद फरमा, जो उनकी हिफाजत के ऊपर मामूर है उन्हें परवरदिगार कामयाबी और कामरानी अता फरमा। या अल्लाह बिहक मुहम्मद व आल मुहम्मद, हमारे आयज़ो अकरबा दोस्त अहबाब जो भी दुनिया से गुजर गए उन सब की मगफरत फरमा, उनको जवार मासूमिन में जगह अता फरमा। या अल्लाह जो मोरिद नज़र मरीज हैं और अफराद हैं
उन सब को शिफाए कामिल आजिल इनायत फरमा या अल्लाह बिहक मुहम्मद व आल मुहम्मद इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके नासरीन और मददगारों में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।